एक ऐसा इंसान जो पूरा का पूरा एरोप्लेन ही खा गया। जी हाँ, फ्रांस का रहने वाला माइकल लेटेटो लोहे और स्टील को ऐसे खा जाता है जैसे वो पनीर हो, लेकिन इसको लोहे और उल्टी सीधी चीजों का इतना खाने का शौक है कि यह एक साइकिल, एक बेड और एक टीवी, यहाँ तक कि एक ताबूत भी खा चुका है। डॉक्टर्स का मानना है कि माइकल के पेट में मोटी मोटी परत है, इसकी वजह से इसका पेट इतनी खतरनाक मेटल को भी पचा लेता है। डॉक्टर्स का मानना है कि इनके पेटों में जो एंजाइम बनता है वह नॉर्मल इंसान की तरह नहीं है, जिसकी वजह से वह मेटल को भी पिघला देता है। और अगर ये कोई सॉफ्ट चीज खाता है जैसे केले हुआ, अंडा हुआ, ये सब चीजें खाने से वो बीमार पड़ जाता है। और यह किसी भी चीज को खाने से पहले उसे छोटी छोटी टुकड़ों में काट देता है, उसके बाद वह पानी के साथ उसे खा लेता है। और ऐसा करके वह साल 1978 से 1980 तक वो पूरा एक प्लेन ही खा गया। इस तरह के और इंटरेस्टिंग फैक्ट के लिए वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।